हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम सईद है। स्वागत है आप लोगों को हमारे चैनल एमएच गाइड्स पे। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करते हैं साइनारेस्ट नाम की जो टैबलेट है, सिरप है, ड्रॉप्स है, नोजल ड्रॉप है, इन सब के बारे में आज हम बात करते हैं। ये क्या काम में आते हैं, उसका डोज कैसे होंगे और ये खाने से क्या क्या फ़ायदे होंगे। तो उससे पहले हम बोल रहे हैं, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशन ऑन करके रखिए ताकि ऐसा अपडेट्स आप लोगों को रेगुलर मिलता रहे। तो शुरू करते हैं हम एडाल के बारे में। ये जो साइनारेस्ट टैबलेट है, इस टैबलेट में जो कंपोजिशन है वो है पैरासीटामोल 500 mg, फेनिप्रिन हाइड्रोक्लोराइड 10 mg एंड क्लोराम्फेन मेलेट जो है वो है 2 mg। तो ये टैबलेट आपका अगर सर्दी है, जुकाम है, खांसी है, नक बंद है, सर दर्द है, ऐसे कुछ सिम्टम दिखाई दे रहे हैं तो उसी दौरान ये टैबलेट अगर रोज़ाना आप 2 टाइम्स या 3 टाइम्स ले रहे हैं तो आपको काफ़ी सारे फ़ायदे होंगे। और ये सब कंडीशन जो सर्दी का, खांसी का, बहती नाक का, थोड़ा बहुत सर दर्द का, इस कंडीशन के लिए ये दवाई बेस्ट है। ठीक है। बाकी डोज इससे अगर आप सहमत नहीं है तो इस डोज को अगर आप और भी क्लियर समझना चाहते हो तो अपने डॉक्टर से पूछ के डोज लो, तो उसके लिए आप बेहतर फील करेंगे, क्योंकि डॉक्टर आपका प्रेजेंट जो कंडीशन है उसको देखेंगे, फिर डॉक्टर सिलेक्ट करके आपको डोज देंगे। ठीक है। तो ये टेबलेट तो आपने सुन लिया एडल्ट का। अब बात करें ये बच्चे का जो सिरप है या ड्रॉप्स है, इसके बारे में। तो इसका जो सिरप है, इस सिरप में भी सेम कंपोजिशन है, पैरासीटामोल भी है, फेनिप्रिन हाइड्रोक्लोराइड है, क्लोराम्फेन मेलेट है। तो ये जो सिरप है, इस सिरप में सेम काम करते हैं। बच्चे का यही अगर सिम्टम दिखाई दे रहा है, सर्दी, खांसी, बहती नाक, सर दर्द, तो इसके लिए ये सिरप भी सेम काम करेंगे। और उसका जो डोज है वो बच्चे का डोज होगा बच्चे का वेट के हिसाब में। तो इसके लिए आपको अपना डॉक्टर से पूछ के उसी से सलाह लेंगे और डोज वहाँ से सिलेक्ट करेंगे, तब जाके आपको फ़ायदे मिलेंगे। बाकी सर दर्द के लिए भी ये साइनारेस्ट टैबलेट काम करते हैं, एडल्ट के लिए भी, बच्चे के लिए भी। और बच्चे के लिए तो अलग अलग ब्रांड है, मतलब सिरप है, ड्रॉप्स है, और एडल्ट के लिए टैबलेट्स है। ठीक है। तो ये मतलब ये एक ऐसी टैबलेट है जो बहुत अच्छा पॉपुलर ब्रांड है, और इसका कंपनी मतलब बहुत अच्छी कंपनी है इंडिया का। और इसका जो ब्रांड है साइनारेस्ट, बहुत अच्छा एक ब्रांड है जो बहुत सारे कंडीशन में ये टैबलेट काम करते हैं। तो इस नाम का, साइनारेस्ट नाम का आप टैबलेट लेंगे तो एडल्ट के लिए ये कंडीशन, सर्दी, खांसी, बहुत सर दर्द, इसके लिए काम करेंगे। और बच्चे का अगर ऐसा कंडीशन है तो उस बच्चे का भी इस साइनारेस्ट नाम से सिरप मिलेंगे आपको, नोजल ड्रॉप्स मिलेंगे, एडल्ट के लिए भी नोजल ड्रॉप मिलेंगे, सब कुछ मिलेंगे। ठीक है। तो भाई, आप अगर घर में ये थोड़ा बहुत दवाई ख़रीद के रखेंगे तो कभी भी आपका ऐसा कंडीशन दिखाई दे रहा है तो ये खाने से आपको बहुत बेहतर फील होगा। ठीक है। इस दवाई का ये काम है और ये फ़ायदा है, ये मैंने आप लोगों को बोल दी। अब बात करें इस दवाई का जो साइड इफ़ेक्ट्स है, वो साइड इफ़ेक्ट है मतलब इसमें जो क्लोराम्फेन मेलेट है, इसमें थोड़ा बहुत आपको नींद आएंगे, सर पे चक्कर आएंगे। तो उसी दौरान अगर कोई एडल्ट ले रहा है ये दवाई, तो उसी टाइम अगर वो ड्राइव कर रहा है तो ड्राइव ना करे, थोड़ा बहुत रेस्ट करे। ये खा के ड्राइव करेंगे तो कुछ भी हो सकता है। ठीक है। और बाकी जब भी आप लोग दवाई लेंगे तो उसी टाइम डॉक्टर से पूछ के डोज एवरीथिंग सिलेक्ट करेंगे, तब जाके आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदे ही मिलेंगे। ठीक है। तो गाइस, साइनारेस्ट के बारे में जितना बोलना था मैंने बोल दिया। हम मिलते हैं अगले वीडियो में। तो उससे वीडियो को एक ख़त्म करने से पहले हम ये बोल रहे हैं, अगर आप हमारे वीडियो को देख के अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, ताकि ऐसा टिप्स आप लोगों को रेगुलर मिलते रहे। और भाई का चैनल देखते रहिए और सब्सक्राइब करते रहिए। थैंक यू। मिलते हैं हम अगले वीडियो में।